Okay, guys, I guess nobody has any question regarding their previous lecture. So today, yesterday we have discussed a lot about the basic concepts of data and database management system. And today we are going to discuss about data models. There are different type of data models which we are going to be used in the DBMS system. Data models are basically a collection of tools which we use for data relationship, data semantics, and data constraints. What does that mean? It means आपके पास जो डेटा मॉडल्स होते हैं वो बेसिकली आप किन बेसिस के ऊपर जो है वो बनाए जाते हैं. जब आपके आपके पास किस किस्म का डेटा है, आपने उनके दरमियान किस किस्म का रिलेशनशिप क्रिएट करना है, आपके पास डेटा के इंडिपेंडेंसी लेवल क्या है, डेटा डिफाइन कैसे करना है, डेटा को के कंस्ट्रेंट्स क्या हैं, मीन टू के आप अगर आप उनके दरमियान में एक रिलेशनशिप मॉडल जो है वो क्रिएट कर रहे हैं तो हाउ यू हैव टू क्रिएट दैट. दिस ऑल डिपेंड्स अपॉन द स्ट्रक्चर ऑफ योर मॉडल. सो देर आर डिफरेंट मॉडल्स gonna be used for DBMS system. One is entity relationship model, then relational model which we have discussed yesterday, and then object oriented model, semi structured data models, and in the if I will talk about the older models, but hopefully that one is in your course, that is network model and hierarchical model. Basically all these models depends upon makes there are different type of structures gonna be used for each model. And I told you yesterday briefly about the different words and different keywords which we will use for DBMS system and for the relational model, and we will also go through again with them. In this way it could be possible that you can get a better understanding regarding the DBMS system. As I told you about yesterday, that relational database is basically a data structure that allows you to link information from different tables or different types of data buckets. आपको याद होगा तो कल मैंने आपको टेबल एक स्टूडेंट का ड्रा करके बताया था जिसमें आपके पास उसका रोल नंबर था, नेम था, डिपार्टमेंट था, एंड दैट टाइप ऑफ टेबल वॉज ऑल्सो कनेक्टेड विद अदर टेबल्स. तो ये आपके पास एक टेबल्स का डिफरेंट के साथ जो था वो हमने रिलेशन क्रिएट किया था. तो एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल्स जो हैं दैट इज आल्सो सेम. अगर मैं आपको उसके एक ओवरव्यू जो है उसके डायग्राम का वो मैं आपको शो करूं, आई विल एक्सप्लेन इट लेटर ऑल्दो बिकॉज यू डोंट नो अबाउट द एंटिटी, यू डोंट नो अबाउट द रिलेशनशिप, बट इट इज अ ओवरव्यू इन दिस डायग्राम. यू कैन सी देयर आर टू एंटिटीज, वन इज कस्टमर एंड अदर वन इज अकाउंट. And the you have created a relationship between customer and account with the depositor, and the diamond sign basically used over here to show a relationship between two entities. अब हम उसको किस तरह से करते हैं और क्या होती हैं उसके बारे में मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर दूं, देन यू विल वेरी यू विल इजीली अंडरस्टैंड विद दैट कि आपके पास ये मॉडल जो है कि किस तरीके से ड्रा किया गया है. अगर आप देखें तो ये बेसिकली वैसे ही टेबल है जिसमें एक कस्टमर का टेबल होगा, उसमें कस्टमर की आईडी होगी, कस्टमर का नेम होगा, कस्टमर की स्ट्रीट होगी, एंड देन कस्टमर का सिटी, वो किस सिटी से बिलोंग करता है उसकी डिटेल्स होंगी, और उसने उसका जो अकाउंट है उसकी डिटेल्स में उसका अकाउंट नंबर और बैलेंस होगा. तो इफ अ कस्टमर वांट टू डिपॉजिट और ड्रा सम मनी फ्रॉम हिज अकाउंट देन ही कैन डू इट वेरी इजीली. एंड थ्रू दिस मॉडल वी कैन आल्सो एक्सप्लेन इट. एंड I will ask because I used another same word for here which I used in my previous lecture, it's schema. Could anybody explain me what is schema?
Nobody has any concept about schema because I told you yesterday that it's a very well known keyword in DBMS, and you listen it again and again in when we will design a DBMS or we will design something, a model. Then but why you people don't? मैम स्ट्रक्चर लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस होता है स्कीमा, कोई भी स्कीम के जरिए कोई भी स्ट्रक्चर जो बनाया जाता है. किसका स्ट्रक्चर मैम? हमारे डेटा का. हाँ डेटाबेस का. डेटा इज डिफरेंट देन डेटाबेस. ठीक है गुड. आपके पास स्कीमा है डेफिनेटली ही सेड राइट दैट इज यूज्ड टू स्ट्रिक्टली डिजाइन अ डेटाबेस वेयर वी डिजाइन टेबल्स कॉलम इंडेक्सेस एंड also we draw relation between the tables. आपके पास स्कीमा इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि बेसिकली आपके पास मैंने जो स्कीमा होता है वो डेटा की लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन होती है. अगर आपको याद हो तो yesterday I will open my previous lecture and I will show you कि जब हमने एक डायग्राम डिस्कस की थी जिसके अंदर मैंने आपको ये डिफरेंट व्यू लेवल्स बताए थे. इन व्यू लेवल्स में मैंने आपको बताया था कि आपके पास टॉप पे आपके पास व्यू लेवल होता है और फिर लॉजिकल लेवल होता है और फिजिकल लेवल होता है. सम टाइम वी आल्सो ड्रा हियर आवर डेटाबेस वेयर आवर डेटा इज स्टोर्ड ऑन अ हार्ड डिस्क. तो आपके पास जो ये लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन होती है ये आपके पास स्कीमा कहलाती है. स्कीमा में आपके पास क्या हो रहा होता है कि आपके पास अगर आप हमारे पास ऑल्दो के जो डेटा शो हो रहा होता है यूजर के पास व्यू लेवल के ऊपर वो आपके पास टेबल्स फॉर्म में होता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि डेटा डेटाबेस के अंदर भी टेबल्स फॉर्म में स्टोर होता है. आपके पास नेट में वाइट बोर्ड जी मैंने आपको आपको बताया था कि ये बेसिकली आपके पास थ्री लेवल्स होते हैं. आई एम नॉट वेरी मच गुड इन ड्राइंग प्लीज डोंट माइंड इट. आपके पास जिसके अंदर सबसे ऊपर आपके पास जो है वो व्यू लेवल होता है. ठीक है जो आपके पास व्यू लेवल होता है उसमें आपके पास तीन तरह का आप उसकी डिवीजन करते हैं. आई विल एक्सप्लेन यू व्हाई यू हैव मोर देन वन डिवीजन और पार्टीशन ओवर देयर. देन आपके पास यहाँ पे लॉजिकल लेवल होता है और फिर आपके पास फिजिकल लेवल होता है. सॉरी फिर आपके पास जो है वो डेटाबेस होती है आपके जो के जिसमें आपके पास जो है वो डेटा जो है वो हार्ड डिस्क के अंदर स्टोर किया जाता है. ठीक है आपके पास आप लेवल की बजाय इनके लिए एक हम स्कीमा के वर्ड्स भी जो है वो यूज करते हैं. ठीक है स्कीमा का वर्ड हम जब कहते हैं तो हम कहते हैं कि ये आपके पास एक्सटर्नल स्कीमा है और ठीक है ये आपके पास लॉजिकल स्कीमा है और ये आपके पास देन फिजिकल स्कीमा है और एट द एंड आपके पास जो है वो डेटाबेस है. डेटाबेस जो होती है जो कि ये हमारे पास डेटाबेस है इट्स स्टोर्ड ऑन आइदर ऑन अ हार्ड डिस्क और आइदर अगर इफ यू आर प्लेस इट इन अ सेंट्रल लोकेशन और इट इज आल्सो पॉसिबल दैट इट विल स्टोर ऑन सर्वर. ओके तो आपके पास इस सारे लेवल के अंदर अब हमें इनकी क्यों जरूरत पड़ती है. हमें इसकी इसलिए जरूरत पड़ती है कि आपके पास यहाँ पे जो मैंने आपको बताया कि आपके पास व्यू लेवल जो होता है हम उसको उसकी पार्टीशन करते हैं. फॉर एग्जांपल इफ आई विल टेक एग्जांपल ऑफ अ स्टूडेंट. आपके पास स्टूडेंट व्हेन ही इज गोइंग टू बी रजिस्टर्ड हिमसेल्फ ही विल टेक एडमिशन in a university he got a user id and his password. तो जब वो लॉग इन करेगा स्टूडेंट तो आपके पास उसके अगेंस्ट में
उसके पास जो इंफॉर्मेशन शो हो रही होगी दैट आल्सो पॉसिबल द फैकल्टी मेंबर ऑफ दैट यूनिवर्सिटी हैव डिफरेंट इंफॉर्मेशन एज कंपेयर टू दैट पर्सन दैट स्टूडेंट. यानी कि अगर मैं इसको सिंपली बताऊं कि आपके पास अगर आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, जब आपने अपने यूनिवर्सिटी के पोर्टल के ऊपर लॉग इन किया तो हो सकता है कि आपके पास शो रहा हो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका नेम, आपका एड्रेस, या आपने किस कोर्स में एडमिशन लिया है, आपका कौन सा सेमेस्टर है, ठीक है. लेकिन एक फैकल्टी मेंबर जिसके पास भी यूजर आईडी और पासवर्ड है, जब वो स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को व्यू करेगा तो उसके पास उसकी प्रीवियसली ऑब्टेंड मार्क्स की डिटेल्स भी आ सकती है. उसके किस सब्जेक्ट में क्या मार्क्स थे, उसने क्या रेट किया था, उसका मेजर कौन सा है, इस टाइम वो क्या, उसकी क्या प्रोग्रेस है, उसके असाइनमेंट्स के कितने मार्क्स हैं, उसके ग्रेड्स कितने हैं. तो ये जो है ये फैकल्टी लेवल फैकल्टी का व्यू है. और जो आपके पास अगर फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपके पास तीसरा व्यू जो है वो डीन का हो, ये आपके पास फैकल्टी के लिए व्यू के लिए आपने उसको पार्टीशन कर दिया, ये आपके पास स्टूडेंट के व्यू के लिए. तो आपके पास जो अगर डीन या वीसी जो है वो इसको इस व्यू लॉग इन करेगा तो उसके पास इसी स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन जो है वो डिफरेंट तरीके से आ रही होगी. हालांकि इन्फॉर्मेशन यही कि स्टूडेंट की है, लेकिन हर एक का व्यू लेवल डिफरेंट है. तो ये चीजें इसलिए जो है वो की जाती हैं ताकि हम रिस्ट्रिक्ट कर सकें यूजर को और उसको हम हर किस्म की जो एक्सेस है डेटा के लिए वो ना दे सकें. वो हम क्योंकि उसकी रीजन क्या कि बेशक हम यूजर का जो इंफॉर्मेशन है वो उसी की ही होती है, लेकिन वी ऑलवेज ट्राइड अ लिमिटेशन ऑन डेट बिकॉज नॉट एवरीबॉडी हैज एक्सेस टू गेट टू रिट्रीव एवरी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग डेट ऑब्जेक्ट और डेट पर्सनैलिटी. तो इसके लिए हम आपके डेटा को रिट्रीव करना या डेटा को मॉडिफाई करना, इसके लिए मैंने आपको बताया था कि वी मोस्टली यूज आवर लैंग्वेज थ्रू विच वी डन आवर प्रोसेसेस एंड दैट इज कॉल्ड डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, और हम इसको DDL भी कहते हैं. DDL क्या है? DDL बेसिकली कमांड होती है जिस फॉर विच वी यूज डिफरेंट ऑपरेशन, लाइक वी कैन क्रिएट अ टेबल, वी कैन ऑल्टर अ टेबल, वी कैन ड्रॉप और यूज वट एवर वी वॉन्ट टू डू, वी कैन डू विद दीज कमांड्स. एंड समटाइम आई कैन ऑल्सो यूज वर्ड्स लाइक वी कैन इम्प्लीमेंट आवर स्कीमा, वी कैन or create our schema, we can alter our schema. Then you people also understand that if I am using a word of schema, that is basically a mean of table. So, but schema could be have a single table and it could also have a multiple tables. Like जैसे हमने previous example last में की थी कि हमारे पास एक student का table है, तो वो उसके कितने सारे और tables से relate करते हैं. तो सारे relationship जो हैं वो आपके पास एक schema का हिस्सा होते हैं. आप बेसिकली आप स्कीमा को स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं, आप जिसके अंदर हम उसका टेबल जो है वो डिफाइन करते हैं. आप फॉर एग्जांपल अगर आपके पास एक स्टूडेंट है जिसका फॉर एग्जांपल रोल नंबर जो है वो 1 है और उसका नेम जो है वो अली है और उसका जो एज है वो उसकी 20 है और आपसे कहा जाता है कि शो इट इन अ स्कीमा, तो आप उसको स्कीमा के फॉर्म में शो जब करेंगे तो बेसिकली व्हाट यू विल डू, ये आपके पास इंफॉर्मेशन है जिसमें आप एक स्टूडेंट का स्कीमा बनाएंगे, ठीक है. उस स्टूडेंट के स्कीमा के अंदर आपके पास क्या होगा कि आप एक टेबल ड्रा कर लेंगे और उस टेबल के अंदर आपके पास 3 एट्रीब्यूट्स होंगे और एक एट्रीब्यूट आपके पास रोल नंबर का होगा, एक एट्रीब्यूट आपके पास नेम का होगा और एक एट्रीब्यूट आपके पास उसकी एज का होगा. तो आप इसी डेटा को लाइक यू कैन सेव इट लाइक दैट और आपके पास ये स्टूडेंट का स्कीमा जो है क्रिएट हो गया. क्लियर? अच्छा, फिर हमारे पास
ये जो व्यू लेवल है, हम इस व्यू लेवल के अंदर इसको हम थ्री टाइप आर्किटेक्चर स्कीमा भी कहते हैं। थ्री आर्किटेक्चर स्कीमा इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर आपके पास डिफरेंट पार्टीशंस होती हैं जिसमें हम डेटा को इंडिपेंडेंस करते हैं, डेटा की इंडिपेंडेंसी शो करते हैं कि किस तरीके से। लेट मी एक्सप्लेन माई टुडे लेक्चर। अच्छा ये देखिए, यहाँ पे आपके पास ये आपके पास यहाँ पे ईआर मॉडल्स के अंदर उसने एक्सप्लेन किया कि आपके पास एंटिटीज कौन सी होती हैं। एंटिटीज आपके पास बेसिकली कोई भी चीज जो फिजिकल अपीयरेंस रखती है वो आपके पास एंटिटी कहलाती है। ठीक है, एंटिटी आपके पास कस्टमर हो सकता है, अकाउंट हो सकता है, बैंक ब्रांच हो सकती है, स्टूडेंट हो सकता है, और उनके दरमियान में जो रिलेशनशिप है वो आप इस तरह से शो करते हैं कि लाइक अगर एक एक पर्सन कस्टमर जॉनसन जो है उसका अकाउंट नंबर A101 है, तो वो जो अकाउंट नंबर है वो उस कस्टमर जॉनसन के साथ लिंक करता है, तो इसका मतलब है कि इन दोनों के दरमियान में रिलेशनशिप है। और उस रिलेशनशिप को हम अगर डिपॉजिटर के साथ शो करेंगे तो हमारे पास ये डायग्राम है जिसमें आपके पास इस मॉडल के अंदर आपके पास ये कस्टमर है जिसका अकाउंट है और उसका जो रिलेशनशिप है वो हमने डिपॉजिटर के साथ शो किया हुआ है। आपके पास डेटाबेस डिजाइन जो ईआर मॉडल के अंदर होते हैं यूजुअली कन्वर्टेड टू डिजाइन इन अ रिलेशनल मॉडल व्हिच इज यूज्ड फॉर स्टोरेज एंड प्रोसेसिंग। कि आप उस जो आपके पास ईआर का मॉडल होता है आप उसे कन्वर्ट करते हैं टेबल्स फॉर्म के अंदर, और वो मोस्टली आपके पास रिलेशनल मॉडल के फॉर्म में सेव होता है, और ये इसको हम यूज करते हैं डेटा के स्टोरेज के लिए और उसकी प्रोसेसिंग के लिए। ये आपके पास एक पूरा टेबल है, अगर हम इसकी एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम बनाएं तो यू कैन डू इट वेरी इजीली। बेसिकली हियर इज जस्ट अ कस्टमर आईडी विद कस्टमर नेम, कस्टमर स्ट्रीट, कस्टमर सिटी एंड अकाउंट नंबर, एंड आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी दैट इन डीबीएमएस सिस्टम वी यूज अ वर्ड एट्रीब्यूट इंस्टेड ऑफ कॉलम्स। और इसी तरीके से ये एक रिलेशनल डेटाबेस शो की हुई है उसी टेबल के साथ जो है उसके बाकी के कनेक्टेड टेबल्स जिनके साथ उसका रिलेशनशिप है। जैसा कि फॉर एग्जांपल यू हैव अ कस्टमर टेबल ओवर हियर एंड यू कैन सी दैट द अदर टेबल इज हैव रिलेशन विद दैट with the customer ID. If you have a customer ID, then you can also find his account number. And if you have a account number, then you can easily find his balance. So basically, if you want to find the balance of customer name with Smith, then you can easily retrieve it, his account number, and from account number, you can easily retrieve his balance. डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज का मैंने आपको बता दिया है कि बेसिकली इट इज यूज टू गिव द कमांड्स। आप क्या करते हैं कि जब आप नॉर्मल लैंग्वेज के अंदर भी अपने अपने वेरिएबल्स डिक्लेयर करते हैं तो आप उनकी डेटा टाइप को डिक्लेयर कर देते हैं पहले, ताकि वो आपकी मेमोरी के अंदर स्पेस जो है उसको ऑक्यूपाई कर लें। यू ऑल पीपल मे बी नो अबाउट दैट एज यू आर नॉट विद द बैकग्राउंड ऑफ सीएस, बट यू कैन यू शुड नो दैट व्हेन अ डेटा स्टोर्स इन अ मेमोरी और इन अ हार्ड डिस्क बेसिकली दे ऑक्यूपाई सम स्पेस ओवर देयर, इट कुड बी इन फ्यू बिट्स और बाइट्स। तो हम जब डेटा टाइप डिक्लेयर करते हैं तो हम हर डेटा टाइप कौन सी डेटा टाइप कितनी बिट्स ऑक्यूपाई करेगी वो ये सब कुछ वेल डिफाइंड है। तो हम इसलिए बजाय इसके कि हमारा वेरिएबल मेमोरी की सारी जगह ले जाए, हम उसके जब उसको डेटा टाइप डिक्लेयर कर देंगे तो अगर हमारी फॉर एग्जाम्पल 1 GB की मेमोरी स्पेस है तो वो उसमें से 2 bytes ले लेगा और बाकी की स्पेस हमें फ्री मिल जाएगी मजीद डेटा स्टोर करने के लिए। इसलिए हम डेटा टाइप जो है वो डिक्लेयर करवाते हैं अपने वेरिएबल के नाम के साथ। तो आपके पास DDL कंपाइलर क्या करेगा, आपके पास ये जो इंफॉर्मेशन होगी वो इसका टेबल जनरेट कर देगा और उसको डेटा डिक्शनरी के अंदर स्टोर कर देगा। डेटा डिक्शनरी में क्या होता है, मेटा डेटा होता है। मेटा डेटा किसे कहते हैं, डेटा अबाउट द डेटा जिसके अंदर आपके पास डेटाबेस स्कीमा होगा, डेटा स्टोरेज होगी, उसको डिफाइन किस तरह किया जाना है और कौन सी लैंग्वेज जो है वो उसके स्टोरेज स्ट्रक्चर को डिफाइन करेगी और उसको और उस डेटा को इन फ्यूचर एक्सेस करने का क्या मेथड होगा। ठीक है, इट ऑल आर डिफाइंड बाय द DDL।
नेक्स्ट आपके पास आता है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज. DML क्या करती है कि आपके पास डेटा को एक्सेस करती है विच इज ऑलरेडी स्टोर्ड ऑन योर डेटाबेस और उसको मैनिपुलेट करने के लिए हम कि किस तरीके से आप उसको यूज करोगे. और डेफिनेटली हम ये सिर्फ उसको वर्बली तो नहीं ना कहेंगे कि हाँ मुझे स्टूडेंट अली का डेटा जो है वो डेटाबेस से निकाल के ला दें तो वो हमें ला देगा. तो हमें डेफिनेटली वो नीड टू गिव सम कमांड टू द डेटाबेस एंड वी कैन रिट्रीव दैट डेटा. तो उसके लिए हम DML यूज करते हैं जो कि क्यूरी लैंग्वेज होती है. और हम अपने इस कोर्स में इंशाल्लाह ताला SQL जो है उसको एज अ क्यूरी लैंग्वेज यूज करेंगे. आपके पास देर आर टू टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस बेसिकली, इट्स अ प्रोसीजरल एंड नॉन प्रोसीजरल. प्रोसीजरल लैंग्वेज क्या होती है, उसमें यूजर स्पेसिफाई कर देता है कि उसे कौन सा डेटा लेना है और कहाँ से लेना है. लेकिन नॉन प्रोसीजरल के अंदर यूजर स्पेसिफाई करता है सिर्फ कि उसको कौन सा डेटा चाहिए, ये स्पेसिफाई नहीं करता कि उसको कहाँ से लेना है. तो ये बातें आप जब प्रैक्टिकल करेंगे तो आप ज्यादा बेटर जो है वो अंडरस्टैंड कर जाएंगे. नेक्स्ट आपके पास SQL के बारे में है कि SQL है क्या. SQL बेसिकली इट्स अ वाइडली यूज्ड नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज जिसके अंदर आपके पास सिलेक्ट फॉर्म और वेयर ये आपके पास कीवर्ड्स होते हैं. आपने फॉर एग्जांपल एक कस्टमर का नेम है, कस्टमर जिसकी कस्टमर आईडी ये है, आप चाहते हैं कि आप इस कस्टमर का नेम फाइंड कर दें. तो आप क्या करेंगे कि आप उसको कमांड देंगे कि आपने कस्टमर के जो डॉट से पहले वैल्यू आएगी ये आपके पास उस स्कीमा का नेम होगा या उस टेबल का नेम होगा. कि कस्टमर के टेबल से कस्टमर का नेम आपने सेलेक्ट करना है. फिर हम उसको आगे डिफाइन करते हैं कि ये ना हो कि कस्टमर का किसी और टेबल से वो उठा लाए, उसमें वो जो टेबल का स्ट्रक्चर है वो आपके पास कस्टमर का ही होगा. अच्छा क्लास, इफ आई विल रन आउट ऑन माई टाइम टू काइंडली ज्वाइन मी again with the same link and it could take few minutes because when I will stop this recording then it will start to convert in a video format, so it will take some time. Don't be panic for that, it will just take few minutes. Okay, so आपके पास और अच्छा कस्टमर का नेम लेना है कस्टमर की टेबल से और कि कहाँ आप कहाँ से वो मिलेगा, कौन से कस्टमर का लेना है जिसकी कस्टमर आईडी जो है वो आपके पास ये होगी. तो इस तरीके से वो हमारे डेटा जो इस कस्टमर नाम जो है वो ला के दे देगा, जिस शो कर देगा जिसकी कस्टमर आईडी ये होगी. और इसी तरह अगर मुझे उसका बैलेंस फाइंड करना है तो मैं कहूंगी कि आप मुझे बैलेंस कहाँ से मिलेगा, यहाँ पे किसके अंदर बैलेंस हमने रखा शो करवाया था, बैलेंस हमारा था अकाउंट के टेबल के अंदर, हमने पहले नेम कहाँ से उठाया, ये कस्टमर के टेबल के अंदर से. तो अब अकाउंट की टेबल से हमें इसका बैलेंस चाहिए तो हम क्या उसको क्यूरी देंगे, हम कहेंगे कि आपने अकाउंट की टेबल से बैलेंस को लेके सिलेक्ट करना है, आपके पास डिपॉजिटर का अकाउंट नंबर अकाउंट है वो, और आपने उस और किसकी किसका बैलेंस लेना उसकी हमने आईडी बता दी. और हमने मजीद वेरिफिकेशन के लिए आप देखें कि यहाँ पे वो इस टेबल के अंदर जो अकाउंट का टेबल है इसके अंदर उसका कस्टमर आईडी नहीं है. अगर मैं उसको अकेला कस्टमर आईडी देती तो वो उसका अकाउंट नंबर फाइंड ना करके लाता. और अकाउंट नंबर्स के और अकाउंट नंबर जो है वो किससे लिंक कर रहा है, कस्टमर आईडी से लिंक कर रहा है. सो वो और हमें बैलेंस चाहिए, फॉर एग्जाम्पल हमें स्मिथ का बैलेंस चाहिए या जॉनसन का एग्जाम्पल बार बार दी गई जॉनसन का बैलेंस चाहिए. तो वो कस्टमर आईडी से क्या करेगा, पहले इसका अकाउंट नंबर फाइंड करेगा, अकाउंट नंबर से वो उसका बैलेंस फाइंड करेगा. तो ये आपके पास कितने सारे टेबल इसके अंदर रिलेट हो गए हैं. तो बिल्कुल इसी तरीके से उसने क्या किया कि उसने कहा कि पहले आपने डिपॉजिटर के टेबल से आपने आईडी जिस कस्टमर की आईडी के अगेंस्ट उसका अकाउंट नंबर लिखे आना है और फिर उस अकाउंट से आपने अकाउंट नंबर से उसका बैलेंस जो है वो सिलेक्ट करके मुझे देना है. थोड़ा सा आपको इस टाइम कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा बिकॉज यू डिडंट डू इट प्रैक्टिकली, बट व्हेन यू विल प्रैक्टिस इट physically then you can understand it very easily, it's not a big problem. So aapke paas basically kya hai, ye just a go through, I just try to go through with the SQL debt. It's a application program generally we use to access the data through which through our language extension
टू अलाउ एम्बेडेड एसक्यूएल, और आपके पास आप एसक्यूएल को लेते हुए एप्लीकेशन प्रोग्राम उसका डेटा जो है वो एक्सेस करते हैं. किस तरह इसमें वेब एप्लीकेशंस की भी मसाले हैं वो मैं एग्जांपल आपको आगे जाके दूंगी. प्लस आपके पास आप इसके अंदर एप्लीकेशन का प्रोग्राम इंटरफेस यूज करते हैं जो कि हम एसक्यूएल को अलो करते हैं कि वो अपने डेटाबेस को इंक्वायरीज क्यूरीज जो है वो सेंड करें और वापस लेके आए. तो उसके लिए मोस्टली हम ओडीबीसी या जेडीबीसी यूज करेंगे. अच्छा जी, ये तो थोड़ा सा एसक्यूएल के साथ हमारी होनो थी. नेक्स्ट हमारे पास आता है डेटाबेस यूजर. डेटाबेस यूजर, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट, ये सारी चीजें बताने से पहले मैं आपको जस्ट एक गो थ्रू दे दूं कि हमारे पास बेसिकली हो क्या रहा होता है इस सारे प्रोसीजर के अंदर. हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि आपके आपके पास जो आप एक आपके पास जो मैं एप्लीकेशन प्रोग्राम का नाम ले रही थी, उस एप्लीकेशन वो जो एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है वो आपके पास व्यू लेवल पे होता है, जैसा कि आपका यूनिवर्सिटी का पोर्टल है. ठीक है, आप क्या करते हैं, आप यूनिवर्सिटी का पोर्टल यूज करते हैं, यानी कि एक एप्लीकेशन प्रोग्राम यूज करते हैं जिससे जिसकी मदद से आपके पास आप अपना डेटा रिट्रीव करते हैं. तो एक डेटाबेस डेवलपर का काम होता है कि उसने वो आप डेटाबेस यूजर हैं, डेटाबेस डेवलपर का काम है कि उसने आपके पास उस व्यू लेवल को क्रिएट करना है. डेटाबेस डिजाइनर का काम है कि वो लॉजिकल लेवल को जो है वो डेवलप मेंटेन करेगा. और एडमिनिस्ट्रेटर का काम होता है कि वो फिजिकल लेवल का डेटा जो है वो उसको सेट करते हैं. आपके पास फिजिकल लेवल के ऊपर डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर का काम होता है. तो जो यूजर होता है we can see data in form of tables but actually it's stored in form of files on hard disk. ऐसा नहीं होता कि आपके पास जो डेटा अगर आप टेबल की फॉर्म में चेक करें जिसमें आपका स्टूडेंट का नेम है, आईडी है या उसके मार्क्स हैं, वो सेम एज इट इज ही आपके पास डेटा डिस्क के ऊपर या सर्वर के ऊपर पड़ा हुआ है. ऐसा नहीं होता है. ठीक है, तो और यूजर जो होता है उसको एक्सेस नहीं होती है कि वो लॉजिकल लेवल या फिजिकल लेवल को टच करे, क्योंकि हमने उसको कंस्ट्रेंट किया होता है, हर एक की जिम्मेदारियां बांटी हुई होती हैं. ठीक है, तो लेकिन हर ऑल द थ्री लेयर्स हेल्प टू एब्स्ट्रैक्ट डेटा. ऐसा नहीं है कि आपके पास एक लेयर बीच में से निकल जाएगी तो जो बाकी लेयर्स हैं वो वर्कआउट करेंगी. हेल्प आउट जो एक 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 जो क्यूरी अगर सेंड की जाती है वो सारे ही लेवल्स से होती हुई जाती है. तो आपके पास जिसकी मैंने डेटा इंडिपेंडेंसी की बात की थी, डेटा इंडिपेंडेंसी में बेसिकली क्या था कि आपके पास लॉजिकल डेटा की इंडिपेंडेंस होती है कि यूजर को नहीं पता होता कि कौन सा टेबल है, कितने टेबल हैं, उसमें कितने एट्रीब्यूट्स बनाए गए थे. आप यानी कि आपने अगर आपने यूनिवर्सिटी का डेटा जो है वो अगर उसको निकालना है तो यू डोंट नो कि आपके पास वहां पे डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर ने कितने टेबल क्रिएट किए थे, ना ही आपको इस बात का पता है कि उसने उसमें कितने एट्रीब्यूट्स क्रिएट किए हुए हैं. आपको सिर्फ अपनी इंफॉर्मेशन चाहिए होती है. अच्छा, इसमें एक और चीज होती है कि जो आपका व्यू लेवल होता है उसमें क्योंकि जो यूजर होता है कि इफ ही वांट टू ऐड समथिंग, अगर आप उसको एडिटिंग की ऑप्शन देते हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि इफ यू वांट टू लाइक इफ आई एम यूजिंग योर लॉगिन एंड पासवर्ड योर लॉगिन डिटेल्स एंड आई वांट टू ऐड सम मार्क्स इन दैट, तो मैं आप ही के मार्क्स या आप ही का फोन नंबर जो है उसको अपडेट करूंगी. उसका असर जो है वो दूसरे क्लास के स्टूडेंट्स के ऊपर नहीं होगा. किसी एक स्टूडेंट का फोन नंबर चेंज हुआ है, उसने मुझे कहा कि मेरा फोन नंबर अपडेट कर दें, तो मैंने अगर फॉर एग्जाम्पल किसी शेरोज का फोन नंबर या अली का फोन नंबर अपडेट किया तो उसका ये मतलब नहीं है कि उसमें नेहा या ईशा का नंबर भी जो है वो अपडेट हो जाएगा. तो ये हम बेसिकली क्या कर रहे होते हैं, हम डेटा को डिस्टर्ब नहीं करते हैं व्यू लेवल के ऊपर. ये हम इसमें डेटा को इंडिपेंडेंसी देते हैं कि इफ यूजर वन इज डूइंग एनी चेंजेस देन इट्स डजंट मीन के अदर यूजर डेटा ऑफ अदर यूजर्स आल्सो बीइंग चेंज. आइदर इट आल्सो बी पॉसिबल दैट कि ऐसा भी ना हो कि यूजर वन ने जो चेंज किया वो यूजर टू को भी शो होना शुरू हो जाए. तो हम बेसिकली हमारे यहाँ जो एवरी डे मोटिफिकेशंस आर हैपनिंग ऑन द इज हैपनिंग, इट्स नॉट ऑन हैपनिंग ऑन द लॉजिकल और फिजिकल लेवल, इट्स ओनली चेंजेस हैपन एट द व्यू लेवल. आपके पास अगर मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दूं आपकी जीमेल की, कि आप जीमेल का अकाउंट यूज करते हैं,
आप क्या करते हैं, जस्ट आप एक ईमेल राइट करते हैं या आप एक ईमेल रिसीव कर रहे होते हैं, चले मैं राइटिंग की बात करती हूँ, यू कंपोज अ ईमेल एंड यू विल सेंड इट टू द अदर पर्सन, या आप उसमें कोई डेटा सेव कर फाइल अटैच करके भेजते हैं, तो आपको इससे कंसर्न नहीं है कि आपका जो डेटा है वो जीमेल वाले कहाँ पे सेव कर रहे हैं या उसको किस तरह से सेव कर रहे हैं, तो या वो आपको, क्योंकि हम यूजर को व्यू लेवल के ऊपर इसी से इसी से नाइन प्लस होता है, और ना ही हम यूजर को इतने एक्सेस के इतनी इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाती है. मेरी यहाँ पे क्लास में एंड करूँगी बिकॉज वी हैव लेस देन अ मिनट, सो आई विल रिकनेक्ट विद यू आफ्टर फ्यू मिनट्स. प्लीज कीप इन टच. थैंक यू. सो हम क्या डिस्कस कर रहे थे, वी वर डिस्कसिंग अबाउट द एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल्स एंड अबाउट द डिफरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ डेटाबेस यूजर डेवलपर एंड एडमिनिस्ट्रेटर. तो आपके पास, जैसे मैंने आपको बताया था कि हम बेसिकली ईआर मॉडल्स की हम यूजर्स की बात कर डेटाबेस यूजर्स की बात करते थे कि यूजर जो होते हैं, यूजर को हमने हर यूजर को कि उसने सिस्टम से किस तरह इंटरेक्ट करना है एप्लीकेशन लेवल के ऊपर. आप बेसिकली यू ऑल हैव टू नीड अ एप्लीकेशन प्रोग्राम टू यूज आर डीबीएमएस सिस्टम. जैसे आप अपनी यूनिवर्सिटी का पोर्टल करते हैं, जैसे हम जीमेल करते हैं, जैसे हम फेसबुक करते हैं, गूगल करते हैं, तो बेसिकली दीज आर ऑल आर एप्लीकेशन प्रोग्राम्स जिससे यूजर जो है वो गो थ्रू होता है. तो आपके पास अब जो एप्लीकेशन प्रोग्रामर होते हैं वो आपके पास डीएमएल क्यूरीज के जरिए जो है वो डायरेक्टली सिस्टम से इंटरेक्ट करता है. फिर हमने यूजर्स की डिफरेंट टाइप रखी हुई हैं, एक सोफिस्टिकेटेड यूजर्स हैं, स्पेशलाइज्ड यूजर्स हैं, नेव यूजर्स हैं. तो जो सोफिस्टिकेटेड यूजर्स होते हैं, दे बेसिकली व्हाट दे डू, दे जस्ट मेक अ रिक्वेस्ट इन अ डेटाबेस थ्रू द क्वेरी लैंग्वेज. और लेकिन जो स्पेशलाइज्ड यूजर्स हैं वो आपके पास स्पेशलाइज्ड डेटाबेस एप्लीकेशंस को राइट करते हैं, जिनको हमने आपको डेवलपर का नाम बताया था. और वो क्या करते हैं कि दे डू नॉट फिट इन अ ट्रेडिशनल डेटाबेस डेटा प्रोसेसिंग फ्रेमवर्क, कि आपके पास पुराना प्रोसेसिंग डेटा का वर्क होता है उसके अंदर फिट नहीं होते, बल्कि दे ऑलवेज ट्राई टू डेवलप न्यू स्ट्रक्चर्स एंड न्यू मॉडल फॉर देयर डेटाबेसेस. एंड नेव यूजर्स आर जस्ट लाइक यू पीपल इन हु आर द परमानेंट एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, बट दे पीपल एक्सेसिंग द डेटाबेस ओवर द वेब. ठीक है, ये नहीं होता कि वो उस डेटाबेस के फिजिकल या लॉजिकल लेवल को टच कर रहे हों. आपके पास सिर्फ डेटाबेस डेवलपर का भी नहीं, बल्कि डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो ही एक्सेस सकता है कि वो आपकी जो डेटाबेस है, आइदर इट इज स्टोर्ड ऑन अ हार्ड डिस्क और आइदर इट इज स्टोर्ड ऑन अ सर्वर, वो दैट द पर्सन हु हैज एक्सेस with all the data, and he is the only person who knows where data is physically present, where it is placed, how it is placed, and where the storage done. It is all information have used by DBM. इसलिए तो मैंने आपको example दी थी कि like अगर आपकी Gmail है तो आपको सिर्फ emails receive और send करने से concern होता है, आपको ये concern नहीं होता है कि हमारा database किधर पड़ा हुआ है और किस format में पड़ा हुआ है. और view level के ऊपर हमें ऐसा ही लग रहा होता है कि जैसे इफ वी आर यूजिंग अ जीमेल सिंस 10 इयर्स तो उसके अंदर कोई चेंज नहीं आया, हालांकि ऐसा नहीं होता है. हमारे पास एवरीडे मॉडिफिकेशंस आर हैपनिंग बट व्यू लेवल विल नॉट चेंज, तो हमें फील ही नहीं होती है ये चेंजेस. नेक्स्ट आपके पास डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है. डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो आपके पास, आई हैव एक्सप्लेन्ड यू कि उसने स्कीमा डिफाइन करना है, उसने स्टोरेज स्ट्रक्चर डिफाइन करना है, उसने फिजिकल रिप्रेजेंटेशन जो है स्कीमा की उसको मॉडिफाई करना है, उसने किस यूजर को कौन सी अथॉरिटी देनी है, लाइक व्हाट टाइप ऑफ डेटा कुड बी एक्सेस बाय स्टूडेंट्स एंड व्हाट टाइप ऑफ डेटा कुड बी एक्सेस बाय फैकल्टी मेंबर. सो द ऑल कंस्ट्रेंट्स विल बी डिफाइंड बाय DBA. तो उसके अलावा जो है वो उसकी परफॉर्मेंस को और उसकी रिक्वायरमेंट्स को भी मॉनिटर करना जो है वो DBA का ही काम होता है.
नेक्स्ट हमारे पास ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट है. ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट के अंदर आपके पास क्या होता है कि आपने आपका जो एक लॉजिकल फंक्शन जो होता है डेटाबेस एप्लीकेशन के अंदर, हम उसकी कलेक्शन होती है कि आपके पास ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट कंपोनेंट्स जो होते हैं ये इंश्योर करते हैं कि आपके पास जो डेटाबेस के अंदर डेटा पड़ा है वो आपके पास करेक्ट फॉर्म के अंदर हो, और उसमें ये ना हो कि जब आप स्टूडेंट ने अपना आईडी डाला तो उसके अंगेंस्ट उसको मैसेज आ जाए कि सॉरी वी कांट एक्सेस योर डेटा, या उसका ऑपरेटिंग सिस्टम क्रैश हो जाए, या पावर फेलियर आ जाए और उसकी ट्रांजेक्शन कंप्लीट ना हो सके. बेसिकली लॉजिकल लेवल के ऊपर जो है वो उसको मेंटेन किया जाता है. इसके अलावा आपके पास इसको भी कंट्रोल किया जाता है कि ये ना हो कि अगर एक जगह पे किसी कोई ट्रांजेक्शन जो है वो हैपन हो रही है तो आपके पास उसके अंदर जो चेंजेस आ रही हैं वो आपके पास उसकी कंसिस्टेंसी जो है वो मौजूद रहे. दूसरा आपके पास नेक्स्ट उसकी स्टोरेज की स्टोरेज मैनेजमेंट का काम आता है. तो स्टोरेज मैनेजर क्या करेगा, स्टोरेज मैनेजर बेसिकली जो होता है वो इज द प्रोग्राम मॉड्यूल दैट प्रोवाइड द इंटरफेस बिटवीन द लो लेवल डेटा स्टोर्ड इन द डेटाबेस एंड द एप्लीकेशन प्रोग्राम. कि आपके पास जो है वो एप्लीकेशन प्रोग्राम और आपके पास जो डेटा आपके डेटाबेस के अंदर मौजूद है उसकी उस प्रोग्राम मॉड्यूल को एक इंटरफेस प्रोवाइड करते हैं. तो स्टोरेज मैनेजर जो होगा उसका क्या काम होगा कि उसने ये देखना है कि मेरे पास जो फाइल्स सेव हैं हार्ड डिस्क के ऊपर या सर्वर के ऊपर, अगर मुझसे कोई जो क्यूरी आ रही है कि मुझे इस डेटा को रिट्रीव करना है, इसको अपडेट करना है या इसको दोबारा से स्टोर करना है, तो वो सारा काम जो है वो स्टोरेज मैनेजर देखेगा. यहाँ पे एक ओवरऑल व्यू है इस डायग्राम का जिसके अंदर कि आपके पास डेटाबेस पूरी पड़ी हुई है जिसके अंदर आपके पास एक स्टोरेज के अंदर इसके अंदर आपके पास डेटा मौजूद है, डेटा डिक्शनरी मौजूद है, स्टैटिस्टिकल डेटा मौजूद है, और यहाँ पे आपके पास वो ये आपके पास यूजर है जिसने आपकी एप्लीकेशन को यूज करना है, और इस ये लॉजिकल और फिजिकल लेवल के ऊपर जो है ये बाकी काम हो रहे हैं. मैं इसको इसलिए एक्सप्लेन नहीं करूंगी ताकि आप लोग इसके अंदर कंफ्यूज ना हो, लेकिन किस तरह से डीबीएमएस वर्क कर रहा होता है ये उसका एक ओवरव्यू है. आपने अगर समझना होगा ड्रामेटिकली कि व्हाट हो द सिस्टम स्ट्रक्चर इज ओवरऑल डूइंग दिस ऑल द असाइनमेंट, देन यू कैन सी दैट इट वेरी इजीली. एप्लीकेशन स्ट्रक्चर के अंदर अच्छा आपके पास जब आप मिसाल के तौर पे कर रहे होते हैं काम किसी भी जीमेल के ऊपर, तो आपका यूजुअली जो क्लाइंट का काम होता है वो उसने अपने व्यू लेवल के ऊपर करना होता है. आपने यहाँ से आपने क्यूरी भेजी, वो इंटरनेट के थ्रू आपके डेटाबेस सिस्टम के साथ कनेक्ट होती है, और आपने उसकी अच्छा ये टू टायर आर्किटेक्चर और थ्री टायर आर्किटेक्चर का सेम अगर मैं आपको अदर वर्ड्स में बताऊँ तो ये इसी तरह से है, व्यू लेवल, लॉजिकल लेवल और फिजिकल लेवल. ठीक है, आपके पास इसी तरह यहाँ पे थ्री लेवल में ये व्यू लेवल है, ये लॉजिकल लेवल है, ये फिजिकल लेवल और ये आपका डेटाबेस सिस्टम है. तो आपके पास ये वर्क वैसे ही कर रहे होते हैं, इनका काम बिल्कुल वैसे ही होता है. आप जो यूजर है वो इसके साथ जो कम्युनिकेट करता है वो आपके पास यूजिंग द इंटरफेस ODBC और JDBC होते हैं जिसको हम बाद में इंस्टॉल करेंगे. और आपके पास जो वेब अच्छा ये क्लाइंट प्रोग्राम सिस्टम में है, जो वेब बेस्ड एप्लीकेशंस होती हैं उसके अंदर आपके पास मजीद एक एप्लीकेशन क्लाइंट के बाद आपके पास एप्लीकेशन सर्वर होता है कि अगर यूजर ने आपने कोई क्वेरी भेजी है तो वो पहले सर्वर तक पहुंचेगी नेटवर्क के थ्रू, और बाद में वो जहाँ पे उसका डेटाबेस सेव किया गया है वहां से उस क्वेरीज को रिट्रीव करके लेके आएगा. यहाँ पे नेक्स्ट आपके पास DBMS सिस्टम की प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स हैं. क्या ये DBM सिस्टम, मैंने आपको कल बताया था कि क्या होता है, जो कि आपको अलाउ करता है कि आप अपने डेटा को स्टोर कर लें, मॉडिफाई कर लें, और इसमें आपके पास ये जब आप डेटा को के एग्जांपल है जो कि टेक्स्ट बुक से एज इट इज ली गई है. इसमें स्टूडेंट का नेम है, उसकी GPA है, उसका ईमेल आईडी है, उसका फोन नंबर है. तो आपने अगर
कोई इसके अंदर कुछ स्टोर करना है, मॉडिफाई करनी है, क्वेरी करनी है टेक्स्ट फाइल के अंदर, तो आप क्या करेंगे, जस्ट यू वी नीड टू बी गिव यूज अ डीएमएल सीक्वेंस प्रोसीजर लैंग्वेज जैसे एसक्यूएल होती है, और आप उसके थ्रू अपने टेक्स्ट फाइल को जो है वो रिट्रीव करते हैं, और डेट और आप जो आपका टेबल जो कि आपको इन फॉर्म ऑफ टेबल शो हो रहा है, ये बेसिकली एक टेक्स्ट फाइल के अंदर डेटा जो है वो हार्ड डिस्क में स्टोर हुआ हुआ है। यहाँ पे जो वर्ड यूज हो रहा है स्ट्रामैन, डोंट वरी अबाउट डेट, मैंने यहाँ पे उसको एक्सप्लेन किया हुआ है कि स्ट्रामैन क्या होता है। स्ट्रामैन बेसिकली आपके पास एक प्रोटोटाइप सॉल्यूशन होता है, जैसा कि मिसाल के तौर पे इफ समवन सेज के आई थिंक डेट वी शुड गिव अ बेटर स्टडी गाइड टू द स्टूडेंट्स, कि उसने कोई कोई बात की, उसने अपना आइडिया या अपना गेस दिया है, तो दूसरा पर्सन जो कि स्ट्रामैन है वो कहेगा कि आई थिंक डेट योर आइडिया इज बैड because we should just give out easy A's to everyone. तो वो बजाय इसके कि यानी कि उसने कितनी एक अनोन से बात की कि आप एक पर्सन अगर कह रहा है कि हमें बेटर स्टडी गाइड्स देनी चाहिए, तो दूसरा कह के नहीं मेरे तो ख्याल में इससे बेहतर है कि हम सबको अच्छे A's ही दे दें, तो वो ज्यादा अच्छी ऑप्शन है। तो इस किस्म की लॉजिक को हम स्ट्रॉमैन कहते हैं। ये वर्ड आप डिफरेंट जगहों पर यूज करते हैं अपनी नॉर्मल लाइफ में भी, अपने बिजनेस लाइफ में भी, और अपने स्टूडेंट लाइफ के अंदर भी। तो बेसिकली क्या होता है स्ट्रॉमैन, ये ऐसा प्रपोजल होता है जो कि ज्यादातर एक या दो लोगों के किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले आप एक आइडिया लेते हैं, उस सिचुएशन को हम स्ट्रॉमैन कहते हैं, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन। अच्छा, अब इन्फोर्सिंग कंस्ट्रेंट्स, व्हाट डज दैट मीन। आप मिसाल के तौर पे यहाँ पे एक डेटा था जिसके अंदर आपके पास यहाँ पे GPA 44 शो हो रही है, एंड वी ऑल नोज वेरी वेल दैट इट्स अ टाइपिंग एरर, क्योंकि किसी की भी GPA 44 नहीं हो सकती है। तो हम क्या कहते हैं कि हम DBM बजाय इसके कि हम एक स्ट्रॉमैन सॉल्यूशन फाइंड करें कि देयर इज नो वे टू इन्फोर्स इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट्स ऑन द डेटा, इंस्टेड ऑफ दैट कि हम DBMS को अलाउ कर देते हैं कि वो हर टाइम हर तरह की कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो अप्लाई करें हमारे डेटा पे, ताकि ये गारंटी हो कि हमारा डेटा जो है वो करेक्ट है। व्हाट डज दैट मीन कि लाइक अगर मैं यहाँ पे इसको पहले ही कंडीशन लगा देती कि जो GPA है वो आपकी इट कुड बी नॉट मोर देन 4, तो जब आपके पास इस पर्सन का डेटा जो है वो ऐड किया जाता है, उसकी GPA ऐड की जाती है, तो डेफिनेटली इट विल गिव अस अ एरर एंड इट सेड यू आर रॉन्ग, नोबडी हैज द GPA मोर देन 4, तो हम इसको करेक्ट कर लेते। तो इस तरीके से हम जब अपनी कंस्ट्रेंट्स इन्फोर्स करते हैं तो हम क्या करते हैं अपने डेटा की हमारी एक्यूरेसी रेट जो है वो ठीक रह जाता है। नेक्स्ट हमारे पास डेटा की स्केलेबिलिटी होती है कि आप अच्छा ये बार बार स्ट्रॉमैन सॉल्यूशन ऐड किया हुआ है कि लाइक के अगर मिसाल के तौर पे आप स्ट्रॉमैन सॉल्यूशन जो है वो कहते हैं कि स्मॉल डेटा सेट पे तो वर्क करते हैं, लेकिन बिग डेटा सेट के लिए तो वो जस्ट इट्स अ डिजास्टर, क्योंकि रियल वर्ड्स के अंदर हमारे पास क्या है, हमारे पास डेटा सेट बहुत सारे हैं। देखेंगे फेसबुक के पास कितने डेटा सेट्स हैं, आपके पास जीमेल्स के पास, गूगल के पास, अमेज़न के पास, कितने दे आर हैंडलिंग अ बिग डेटाबेस, सो वी कैन ओनली हैव अ स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ देम इन अ मेन मेमोरी एट अ टाइम, एंड और हम मेमोरी में तो कुछ रख लेते हैं लेकिन बाकी सारा कुछ हमें हार्ड डिस्क के ऊपर या सर्वर्स के ऊपर स्टोर करना पड़ेगा। तो जस्ट इमेजिन डेट कि हमारे पास गूगल जो है वो किस टाइप का यूज कर रहा है सर्वर और हार्ड डिस्क के, उसके पास इतने सारा डेटा उसने सेव किया हुआ है। और ये भी और हमें इंस्टेड ऑफ अपना डेटा मेन मेमोरी में रखने की इससे बेहतर है कि हम ऐसी जगह पर डेटा सेव करते हैं ताकि अगर वो डेटा हमारा जो है वो लार्ज क्वांटिटी के अंदर है तो हमें ये प्रॉब्लम ना हो कि वो कहे कि वी आर रनिंग आउट ऑफ स्टोरेज। तो स्केलेबिलिटी इज बेसिकली व्हाट इज दैट, स्केलेबिलिटी इज दैट कि वी हैव टू मेक श्योर दैट आवर डेटा स्टोरेज स्पेस हैज इनफ Yeah, we have enough storage space to save our data. It doesn't and it should be on permanent level. It doesn't mean कि हमने आज data save किया और कल को जब हमने उसको retrieve करना है तो हमें पता चले कि हमारा data वहाँ पे मौजूद ही नहीं है, या हमने उसमें और data modify करना है तो हमें पता चले जी कि आपके पास enough space ही नहीं है। Next आपके पास query expressiveness है, आपके पास like DBMS जो है वो क्या करती है, अगर आपने कुछ अपने डेटाबेस के अंदर फाइंड करना है तो डेफिनेटली आप उसे जो है वो क्यूरी देंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप कहते हैं कि मुझे उन स्टूडेंट्स का डेटा फाइंड करके लाएं जिनकी GPA 2.5 से ग्रेटर देना है और जिनके पास फोन नंबर ना हो, तो
या मैं ये कह सकती हूँ कि मुझे एवरेज जीपीए चाहिए स्टूडेंट्स की, तो मुझे जस्ट आई नीड टू बी इट्स अ बेसिकली एप्लीकेशन प्रोग्राम, आई जस्ट नीड टू बी गिव माय क्यूरी ओवर हियर एंड ट्राई टू फाइंड दैट एंड दे विल ऑल ट्राई टू फाइंड द पर्सन हुज जीपीए इज ग्रेटर देन 2.5 एंड हु डोंट हैव अ फोन नंबर एंड ओके यहाँ पे एक जगह पे नन लिखा हुआ है, व्हाट डज दैट मीन नन? हमारे पास जो डेटाबेस के अंदर हम डेटा सेव करते हैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द लेटेस्ट आर्किटेक्चर, लेकिन जैसे हमारे पास रिलेशनल मॉडल वगैरह हैं, तो हम कोई भी फील्ड या को जो है वो ब्लैंक नहीं रख सकते हैं, हमें मस्ट है कि हमने वहाँ पे कुछ ना कुछ लिखना है। अगर हमारे पास वहाँ पे लिखने के लिए लाइक एक पर्सन है उसका फोन नंबर नहीं है, तो वहाँ पे क्या लिखें, तो हम वहाँ पे नन लिख देते हैं, या एक पर्सन जिसके हमारे पास जीपीए डिटेल नहीं है, तो हम वहाँ पे इंस्टेड ऑफ कीपिंग ब्लैंक वी विल जस्ट पुट वर्ड नन ओवर देयर। तो उससे क्या होता है कि हमारे जो जो डीपीए है उसके अंदर प्रॉब्लम नहीं आती है, और वो हमारे पास जो भी डेटा है उसको निकाल के ले आता है। तो हमें ये नहीं फील होता है कि, क्योंकि जब भी डेटा किसी भी जगह पे सेव होना है, तो बेसिकली उसने वहाँ पे कोई जगह ऑक्यूपाई करनी है। अगर हम उसको ब्लैंक छोड़ देते हैं, तो वो हार्ड डिस्क के ऊपर जगह जो है वो ज़्यादा ले लेती है, और हमारे पास मजीद डेटा सेव नहीं होता। अगर हम नन या नील लिख देते हैं, तो उसका मतलब है कि उसने सिर्फ ट्रू बिट्स रिजर्व करनी है, तो जिसकी वजह से हमारा डीबीएमएस का जो साइज है वो इंक्रीज नहीं हो पाता। नेक्स्ट, आपके पास डिफरेंट व्यू लेवल है, वी हैव डिस्कस ऑलरेडी, एंड कंकरेंसी को भी हमने कल डिस्कस किया था कि आपके पास कंकरेंसी ये है कि आपके पास जो भी एप्लीकेशन प्रोग्राम है, डीबीएमएस क्या करता है, वो मेक श्योर करता है कि आपके पास लाइक अगर एक टेक्स्ट फाइल जो है वो यूनिक्स अकाउंट के ऊपर मेरे पास सेव है, तो ये ना हो कि जब मैं उसको मॉडिफाई करूँ अपने किसी और सिस्टम के ऊपर, मतलब कि मैं सेव कर रही, मैं उसको एडिट कर रही हूँ, और मेरा जो मेरा जो क्लीग है वो भी सेम इंफॉर्मेशन को सेम टाइम के अंदर है जो है वो मॉडिफाई करना शुरू कर दे, तो ये उसके पास डिटेल्स और आ रही हों और मेरे पास डिटेल्स और आ रही हों, तो इस चीज़ को भी डीबीएमएस जो है वो कंट्रोल करता है कि ऐसा ना हो, आपके पास एक्यूरेट डेटा ही शो हो। नेक्स्ट हमारे पास सिक्योरिटी, ये भी मैंने आपको कल डिस्कस किया था कि सिक्योरिटी इज रियली बिग प्रॉब्लम इन डीबीएमएस, कि ये ना हो कि ऑल्दो कि वी हैव ऑल द इंफॉर्मेशन अबाउट एवरीवन, लेकिन सिक्योरिटी मेजर्स हमारे लिए उतने ही जरूरी हैं जितने कि हमारे लिए हमारा क्लाइंट है। हमारे पास अगर हमारे क्लाइंट का अकाउंट नंबर और उसका बैलेंस है, तो उसका ये मतलब नहीं है कि जिसको जिसे भी यूजर का अकाउंट नंबर पता हो वो उसका बैलेंस भी चेक कर लें। तो डीबीएमएस ये भी जो है वो मेक श्योर करता है कि वो अपने डेटा की सिक्योरिटी को मेंटेन रखे। लाइक कि अगर आपके पास किसी स्टूडेंट का अकाउंट, अगर स्टूडेंट का अकाउंट है, तो ये ना हो कि वो आप मेरे, यानी कि मैं स्टूडेंट्स के मार्क्स लगाए और मैंने उसके जीपीएस जो है लगा के उसको सेव कर दिया, और बाद में वो स्टूडेंट आया और वो कह के अच्छा मेरे इतने नंबर हैं या मेरे ये मेरा बी ग्रेड है, क्यों ना मैं इसको ए कर दूँ, तो वो उसको अलाउ नहीं होगा। तो हम इस किस्म के भी अपने सिक्योरिटी मेजर्स जो हैं वो डीबीएमएस के ऊपर लेते हैं। लास्ट में क्रैश रिकवरी, डीबीएमएस इसको ये भी मेक श्योर करता है कि हमारा सिस्टम जो है वो क्रैश ना हो जाए। लाइक कि इफ आई यूनिवर्सिटी इज हैविंग अ डेटा ऑफ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लाइक इन थाउजेंड्स, दे हैव थाउजेंड स्टूडेंट्स एंड दे हैव थाउजेंड्स लॉगिन डिटेल्स ऑन देयर डेटाबेस, तो लेकिन जब हम उसको ग्रैब करना चाहिए, तो हमें पता चले जी कि हमारे तो सारे स्टूडेंट्स का डेटा ही क्रैश डिलीट हो गया, क्योंकि हमारा सिस्टम भी क्रैश कर गया। अगर क्रैश कर गया है तो इन अ वर्स केस तो हमारे पास उसकी रिकवरी भी होनी चाहिए। तो हम डीबीएमएस सिस्टम के अंदर ये भी मेक श्योर करते हैं कि हमारा डीबीएमएस सिस्टम इस किस्म का हो कि वो हमें 100% रिकवरी दे फ्रॉम अ सिस्टम क्रैश। थैंक यू सो मच। If you have any question regarding today lectures, then you can ask. Yes, ma'am. Ji, bataye. Does anybody has any question? Okay, I guess no one. Okay class, thank you so much for your participant. Hopefully I will see you tomorrow as well at 8 a.m.
and I will send you, on WhatsApp group. If you have any other medium to see view your lectures, then also let me know. I will upload over there as well. What is the most convenient medium for you? Hello, anybody there? मैम व्हाट्सएप पे कर दें आप. चले ठीक हो गया. आई विल सेंड इट ऑन व्हाट्सएप. थैंक यू सो मच. हैव अ नाइस डे एंड हैप्पी लर्निंग. थैंक यू सो मच मैम. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.